सो हेलो गाइज़, वेलकम बैक टू द चैनल। और कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ सब बढ़िया बढ़िया करेंगे अपनी लाइफ में। तो भाई अभी आया हूँ मैं हाईवे पे और आज मैं करने वाला हूँ प्योर साउंड अपने R9 एग्जॉस्ट का। और प्योर साउंड के साथ साथ इसका परफॉर्मेंस टेस्ट भी करेंगे। तो आप देख सकते हैं R9 एग्जॉस्ट को मैंने कुछ ही दिन पहले ही लगवाया है। तो आपको मैं वीडियो दे दूँगा, अगर आपने वीडियो देखी नहीं होगी तो आई बटन में मैं वीडियो डाल दूँगा। तो भाई मैंने रैपिंग भी इस पर कराई है, तो अगर आपका वीडियो भी आपको देखना होगा तो मैं वो भी आई बटन में डाल दूँगा। तो भाई आज की वीडियो में इसका प्योर साउंड करेंगे एंड 0 to 130 का एक्सेलरेशन टेस्ट करेंगे। एक तरीके से कह सकते हैं परफॉर्मेंस टेस्ट करेंगे इसका। तो बिना किसी देरी के गाड़ी को स्टार्ट करते हैं पहले। तो साउंड तो आप लोग जानते ही हैं कितनी मिनिमम आती है। तो भाई बिना किसी देरी के एक ग्लव्स पहनता हूँ मैं और पहले करते हैं इसका परफॉर्मेंस टेस्ट, उसके बाद प्योर साउंड करेंगे। परफॉर्मेंस टेस्ट करते हैं पहले। मैं यहीं से लॉन्च करता हूँ गाड़ी को। एक्सेलरेशन काफ़ी ज़्यादा इंसेन हो गया है इसका। मतलब बाकी सारे जो एग्जॉस्ट सिस्टम मैंने लगाए थे उनको लगा के वो बात नहीं आ पा रही थी एक्सेलरेशन में, जो उसको लगा के आ गई है। लेकिन यार टॉप एंड मेरे को कम लगने लगा है, क्योंकि यार अब गाड़ी जो है ना टॉप एंड नहीं पकड़ पा रही है थोड़ा। बाकी यार इसका प्योर साउंड करते हैं, थोड़ा इंजन की साउंड सुनाते हैं आपको। अरे भाई मज़ा आ गया यार, एक्सेलरेशन बहुत बढ़िया हो गया इसका। टॉप एंड में थोड़ा सा गाड़ी मार खा रही है, लेकिन एक्सेलरेशन बढ़िया दे रही है यार। एक्सेलरेशन जब बढ़िया मिल रहा है ना तो गियर कम करती है, एकदम फटाक से उठ रही है गाड़ी। तो गाइस फाइनल कंक्लूजन पे आते हैं। लगा के अच्छा लगा मेरे को, साउंड बहुत अच्छी है, कानों में नहीं चुभती है, प्लस एक्सेलरेशन अच्छा है। शहर के अंदर ले जाएंगे बहुत अच्छा लगेगा लोगों को, साउंड सुनाएंगे लोगों को बहुत अच्छा लगेगा। हर चीज़ में 10 on 10 है। टॉप एंड के मामले में यार मैं इसको थोड़ा सा जज कर रहा हूँ, क्योंकि टॉप एंड इसको लगाने के बाद ना मेरी गाड़ी में कम हो गया। लियो वेंस को लगा के मेरी गाड़ी टॉप एंड बहुत अच्छा पकड़ती थी यार, जो बात टॉप एंड की प्रॉब्लम आ रही है। लेकिन यार शहर में अगर इसको ले जाएंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी एज सच, और पुलिस वाले भी कोई प्रॉब्लम नहीं करेंगे। तो भाई आज की वीडियो को इतना ही रखते हैं। सो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कमेंट एंड शेयर। मिलता हूँ इसी की जैसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।